सो फंक्शन प्लस पेज अप अगर आप करते हैं तो उससे आपकी जो आरजीबी है वो ऑन या ऑफ हो जाती है। तो अभी हमारी आरजीबी हो गई ऑफ, दोबारा से हमने करा एंड हमारी आरजीबी जो है वो वापस हो गई है ऑन। फंक्शन प्लस डिलीट जब आप प्रेस करते हैं तो उससे हमारी जो आरजीबी के अंदर कलर है, जो भी मतलब हमारा मोड चल रहा है इस टाइम उसका, उसके अंदर हम कलर्स चेंज कर सकते हैं। जैसे आप देखोगे रेड, येलो एंड कुछ इस तरीके से हमारे काफ़ी सारे कलर्स जो हैं बेसिक, वो सारे के सारे हमें यहाँ पे इसके अंदर देखने को मिल जाते हैं। जैसे अब आ गया पर्पल एंड ये आ गया हमारा वाइट एंड एक हमारा आ गया वापस से रेड। तो कुछ इस तरीके से हमारे जो बेसिक कलर्स हैं वो सारे के सारे आपको मिल जाएंगे।